इन कैट्स की ओनर ने YouTube पर मेकअप ट्यूटोरियल वीडियो देखने के बाद उनका मेकअप कर दिया। दीदी ने बोला कि चलो तुम्हारा आज मेकअप करें, आज ही सीखा है हमने नया नया, तुम पर ट्राई करके देखें। और हम दोनों तैयार भी हो गए ट्राई करवाने के लिए। हम लोगों ने सोचा कि अच्छा लगेगा, बढ़िया प्रोडक्ट्स होंगे, पर हमें क्या पता था कि ऐसे भुगत के रख देंगी। बताओ, अब खिड़की पर भी खड़े नहीं हो सकते, आते जाते बोतनी बोलकर चले जाते हैं। सो गाइस, आपको ये मेकअप कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं।